अरे रुक रुक सुनो, किधर जाइए या? अरे किन्ने जाइए, खेत जाइए या? खेत में क्या काम लाग रहे हो? खेत में काम तो की कोनी, खेचा तानी सी हो रही है। खेत तानी क्या है बेटी? आ मेरे समझ में कौन आई। आ तेरे तो कोनी आई, मेरा आ रही है समझ में। मैं घरों दिन में जल्दी करके भाजानी, खेत में जाए मोट पड़ाना तो मैं अड़तन जा ओ का मैं आऊं, फिर मैं ही सोचा कलर घरे चला, मैं आऊं वो क्या पड़ा ही गड़ेगा, घरे आ जाओ, घरे आते हैं तावड़ो जज बाजे खेत में चला, फिर बढ़ जाते हैं और तन जा, फिर पुठा घरे आओ। हमारे साथ तो खेचा तानी हो रही है। बहुत मारी खेचा तानी जा।